बैट। ये क्या है? ये कौन बताएगा? बताओ। बी बो। वेरी गुड। कहाँ से देख के आए? वेरी नाइस। बी बाबू। वेरी गुड। वेरी गुड। ये कौन बताएगा मेरे को? बो। क्या है ये? बोट। वेरी गुड। बी। अरे वाह। बियर नहीं, पेड़। पेड़ क्या है? पेड़। पेड़। पेड़ क्या है? पेड़। शाबाश। वेरी गुड। पप्पी। वेरी गुड। बी बी यानी कि मधुमक्खी। बी। वेरी गुड। एब्सोल्युटली राइट। बलून। बी balloon. वेरी नाइस। Then be bed. Bed हम सोते हैं रात को। पेट। पेट। Bed. हाँ, वेरी गुड। बी पेट। वेरी नाइस। ये क्या है? बी बस। मैम इसमें हम स्कूल भी जाते हैं, कहीं जयपुर या फिर अपने मामा के जाना हो तो वहाँ भी जा सकते हैं। अरे वाह। बी बैग। क्या है तन्मय? Bell. वेरी गुड। क्या है लोकेश? Be bell. वेरी गुड। Banana. वेरी गुड। वेरी गुड। बी बनाना। नेक्स्ट वाला बताइए क्या है? वेरी गुड। बी बोर्ड। ओके नेक्स्ट लोकेश। लोकेश बताइए। जोर से बोलो ना। वेरी गुड। बी बस। वेरी गुड। नेक्स्ट पिक्चर फॉर निष्कर्ष। बी बैट बॉल। वेरी गुड। बी बैट। बी बॉल। नेक्स्ट पिक्चर आराध्या बच्चे। नहीं बच्चे ढंग से देखो क्या है? एम्बुलेंस किस लेटर से स्टार्ट होगा बच्चे? एम्बुलेंस किस लेटर से स्टार्ट होगा? ए से। साउंड क्या होगा? वेरी गुड। एम्बुलेंस। वेरी गुड। नेक्स्ट परिधि। नेक्स्ट पिक्चर फॉर परिधि। परिधि आप क्लास में हो बेटा? बेटा स्क्रीन पे देखो क्या पिक्चर है। फिर से बोलो बच्चे। बैट नहीं है बच्चे, क्या है? पैर बोला मैम। पैर बोल रही। ओके सॉरी बच्चे, मुझे सुनाई नहीं दिया। बी बैर। वेरी गुड शाबाश। हमारे बच्चे तो मैम बहुत अच्छे से सीख रहे हैं सारे साउंड्स। आज तो मैम हमारे सारे बच्चों ने साउंड्स भी बिल्कुल ठीक बोली और राइटिंग ऑफ बी। यस राइटिंग ऑफ बी। सही बात है। मैंने ऊपर फर्स्ट लाइन पे एक डॉट बनाया, उससे मैं एक क्या किया, मैंने एक स्ट्रेट लाइन लेके गई थर्ड लाइन तक। थर्ड लाइन के नीचे बच्चों नहीं जाना है, आपको थर्ड लाइन तक जाना है। वापस ऊपर आओगे, आप एक राउंड बनाओगे फर्स्ट और सेकंड लाइन तक, और फिर सेकंड टू थर्ड लाइन तक एक और राउंड बनाओगे। ओके, हम क्या करेंगे, फर्स्ट लाइन से स्टार्ट करेंगे, डॉट बनाया, स्ट्रेट लाइन खींची थर्ड लाइन तक, वापस ऊपर जाएंगे,
एक राउंड बनाएंगे सेकंड और थर्ड, फर्स्ट और सेकंड लाइन में, और एक राउंड बनाएंगे सेकंड और थर्ड लाइन में। और ये आपको हर 2 फिंगर छोड़ के सिर्फ 3 से 4 बार लिखना है अपनी एक लाइन में। लिखवा रहे, बी वाले तो मेरा हो रहा है, बाकी बच्चों का नहीं हो रहा, वो उनको करवा रहे हैं। मैम प्लीज निष्कर्ष को म्यूट पे कर दीजिए। निष्कर्ष, आपके यहाँ से इतना शोर क्यों आ रहा है? आप काम नहीं कर रहे हो? सब बच्चों ने लिखना है ये अभी। बच्चों कैपिटल बी, आप सिर्फ एक कैपिटल बी बनाओगे और पहले हम लोग को दिखाओगे बच्चों, उसके बाद आप पूरी लाइन में लिखोगे। सिर्फ एक कैपिटल बी बनाना है आपको अभी। ये है तन्मय का। वेरी गुड तन्मय। तन्मय, मगर तन्मय एक बार दोबारा दिखा।